हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कंस्ट्रक्शंस व्हीकल्स नेम यानी कि निर्माण वाहनों के नाम। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। This is a bulldozer. इसे बुलडोजर कहते हैं। देखो बच्चों, ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में भारोत्तोलन यंत्र कहते हैं। This is a crane. इसे भारोत्तोलन यंत्र कहते हैं। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। This is a dump truck. इसे डंप ट्रक कहते हैं। देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर मशीन कहते हैं। This is a cement mixer. इसे कंक्रीट मिक्सर मशीन कहते हैं। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में सड़क रोलर कहते हैं। This is a road roller. इसे सड़क रोलर कहते हैं। देखो बच्चों, ये है बैक होल लोडर। बैक होल लोडर को हिंदी में खुदाई लोडर मशीन कहते हैं। This is a backhoe loader. इसे खुदाई लोडर मशीन कहते हैं। देखो बच्चों, ये है ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में सड़क समतल करने वाली मशीन कहते हैं। This is a grader. इसे सड़क समतल करने की मशीन कहते हैं। देखो बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट मशीन कहते हैं। This is a forklift. इसे forklift मशीन कहते हैं। देखो बच्चों, ये है टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। This is a tower crane. इसे टावर क्रेन कहते हैं। देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। This is an excavator. इसे खुदाई मशीन कहते हैं। Thanks for watching. If you like my video, please like and subscribe my channel. Thank you.